दुनिया में सबसे ज्यादा दौलत उसके पास है जिसकी मां जिंदा है। नंबर 2, लबों पर उसके बद्दुआ नहीं होती, बस एक मां है जो कभी खफा नहीं होती। नंबर 3, मां बेशक पढ़ी लिखी ना हो, पर दुनिया में हर जरूरी बात हम मां से ही सीखते हैं। नंबर 4, मां सबकी जगह ले सकती है, लेकिन मां की जगह कोई नहीं ले सकता। नंबर 5, जब हमें बोलना नहीं आता था तो हमारी मां बोले बिना समझ जाती थी, और आज हम हर बात पर कहते हैं, छोड़ो मां, आप नहीं समझोगी। नंबर 6, इंसान कितना बड़ा भी हो जाए, लेकिन मां की जरूरत हमेशा रहती है। नंबर 7, मां के बगैर घर में रखी चीज नहीं मिलती और तुम सुकून ढूंढ रहे हो। नंबर 8,